ऐसी चीजें जो इस्लाम में खाना बिल्कुल ही हराम है। हम डेली लाइफ में ऐसी बहुत सी चीजें इस्तेमाल करते हैं जिनको खाने से इस्लाम ने हमें मना किया है। इस्लाम में खून पीना या मुर्दा जानवर खाना हराम और सुअर का गोश्त भी खाना इस्लाम में हराम है। और वो चीजें भी जिनमें सुअर के गोश्त का इस्तेमाल किया गया हो। साइंस के मुताबिक सुअर के मांस को खाने से 70 किस्म की बीमारियां होती हैं। साथ ही वो खाना जिस पर अल्लाह के सिवा किसी और जात का नाम लिया गया वो भी खाना इस्लाम में सख्त हराम है। हम डेली लाइफ में भी ऐसी बहुत सी चीजें खाते हैं जो हराम है, जैसे वो चॉकलेट जिसमें शराब का इस्तेमाल किया गया हो, वो भी नहीं खा सकते। ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही, बल्कि इसके अलावा भी बहुत सी चीजें और जानवर हराम है। क्या आप तो इसमें से कुछ नहीं खाते? लाइक कमेंट करके जरूर बताएं।